अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आज मेरी रेसिपी आप लोग देख ही चुके होंगे। मैं पालक गोश्त बनाने जा रही हूँ आज। आप देख रहे हैं कि मैं पालक को अच्छे से साफ़ कर रही हूँ, क्योंकि इसमें बहुत सारे कीड़ के पत्ते होते हैं जो बंच लेते हैं हम। वो बंच के साथ हम इसे नहीं कट कर सकते, इसीलिए हमें इसे निकाल कर, इसे साफ़ कर अच्छे से देख कर इसे हमें कट करना होता है। ये मैंने लिया है मटन जो 200 ग्राम है, और एक इसमें ऑनियन डाल रही हूँ मैं कट करके स्लाइसेस। आप देख सकते हैं मैंने कैसे कट किया है। इसे मैंने अच्छे से वॉश करके इसे स्ट्रेनर में रख दिया था ताकि इसका पूरा पानी निकल जाए। पानी जब निकल जाता है तो हम जब ऑयल में इसे डालते हैं तब हमारे ऊपर से ऑयल के छींटे नहीं उड़ते हैं। कभी भी आप जब भी डालें ऑयल में, चाहे कोई भी चीज़ हो, उसका पानी अगर आप अच्छे से स्ट्रेन कर लें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। मैंने ऑयल डाला है इसमें 3 डोंगे, और उसके बाद मैं इसमें अब गोश्त और प्याज डाल दूँगी ताकि उसकी अच्छी भुनाई हो सके। भुनाई तब तक करूँगी जब तक गोश्त में से स्मेल ना निकल जाए, उसका कलर चेंज ना हो जाए। कलर चेंज होने के बाद हमें पता चल जाएगा कि गोश्त का स्मेल इसमें से अब नहीं आएंगी, क्योंकि हमने अच्छे से वॉश किया था और पानी भी उसका हमने पूरा निकाल दिया था। तो देखिए मैंने अच्छे से भुनाई कर ली है, गोश्त का कलर भी चेंज हो चुका है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1 टीस्पून नमक। अब मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट 1 स्पून, और उसके बाद मैंने अच्छे से भुनाई की और इसमें लाल मिर्च भी ऐड की है मैंने। देखिए आप 1.5 टीस्पून लाल मिर्च ऐड की है मैंने। अब इसे अच्छे से भून लेंगे ताकि जो मिर्च की स्मेल आती है वो ना आए। अब इसमें मैंने पानी डाला है। गोश्त के मैंने 1.5 कप पानी डाला है इसमें, अपने हिसाब से आप भी डाल ले सकते हैं। उसके बाद मैं लिड लगा दूंगी कुकर का, ताकि इसमें 4 सीटी के बाद मैं इसे स्लो कर 5 मिनट्स के लिए रख दूंगी ताकि अच्छे से गोश्त गल जाए। अब देखिए इधर देख सकते हैं आप, मैं खाना भी बना रही हूँ। राइस चढ़ा दिया है मैंने, और इसी के साथ सालन और खाना एक साथ बना रही हूँ, पालक गोश्त और खाना, क्योंकि ये हमारी मॉर्निंग रेसिपी है, इसीलिए बच्चे उठने से पहले मैं ये बना कर रख दूँगी। ये देखिए गोश्त गल चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने 4 सीटियों के बाद 5 मिनट्स इसे स्लो पे कर दिया था ताकि गोश्त अच्छे से गल जाए। देखिए मैं इसकी भुनाई कर रही हूँ, उसके बाद आप देख सकते हैं कैसे अच्छे से गोश्त गल चुका है। तो इसी तरीके से आपको करना है। जब भी आप गोश्त गलाओ, यहाँ चाहे वो मटन हो चाहे वो बीफ हो, उसे 4 सीटी के बाद आप स्लो 5 मिनट्स पे रख दीजिएगा। इसी तरह से आपका गोश्त अच्छा गल जाएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ स्पेनिश, जो कि पालक है। इसे मैं अच्छे से वॉश करके स्ट्रेनर में रख दी थी मैं, ताकि इसका भी पानी निकल जाए, क्योंकि पानी अगर फुट हो जाएगा तो फिर सुखाने में बहुत टाइम लगेगा। तो इसी वजह से मैंने इसे क्या किया है, स्ट्रेनर में अच्छी तरह बहुत 5 मिनट्स तक रख दिया था। अब ये मैं डाल रही हूँ कोतमीर और सोया मस्ट है इसमें पालक में, क्योंकि इसी से इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सोए के बिना कभी भी पालक मत बनाइएगा, सोया हमेशा डालिएगा। सोए से ही इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप देख सकते हैं कितनी हरी भरी हमारी भाजी बन रही है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत ही टेस्टी बनी थी, बहुत ही यमी थी। आप ऐसे मेरे तरीक़े से बना कर देखिए, इंशाल्लाह आपकी भाजी बहुत ही टेस्टी बनेगी। मेरे ये टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करिएगा जो भी मैंने बताया है आपको। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह, तो हमारा सुबह का खाना रेडी है। इधर खाना भी बन चुका है, ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज का ये व्लॉग मेरा कैसा लगा आपको, और रेसिपी मेरी कैसी लगी, इस तरह से बना कर देखिएगा कि कैसी मेरी रेसिपी है। तो दुआ में याद रखिए मुझे। अल्लाह हाफिज़।